वेलकम बैक टू माय चैनल। तो एटा न्यू ईयर फर्स्ट ब्लॉग आसीबो जोटा कि आमे आज न्यू ईयर सेलिब्रेशन रे नमस्कार से हाय नमस्कार हाय वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो हमर आज हमर न्यू ईयर सेलिब्रेशन होची। कोन सेलिब्रेट होची आमे आज कोन करछ रे आज बॉनफायर आमर आज चली न्यू ईयर सेलिब्रेशन पार्टी। तो आज आम कौन सब खाऊँ देखु कौन कौन सब करूँ आज प्रिपरेशन रे। स्टे ट्यून्ड एंड एंजॉय आवर ब्लॉग। हाय ये आज म्यूट अवस्था अच्छी। ये आमर जिते पर्यंत असुविधा है सेते पर्यंत कथा कहबे नहीं। हाँ एमती कथार चलो मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। आ ये अंकर मोबाइल भीतर फसी जाती। ओए ये निदर अच्छे टिके करे तो करे क्या बोले तो बोले। आ एठी चश्मिश दी जण बसछंदी। जेन से हाय ए याडा ना एठी चश्मिश दीटा बसछंदी। जेन से हाय याडा ना आ एठी अछंती जण महान व्यक्ति। हमारा प्रिपरेशन रे आज धमाल सब जिन चलती। कुकुड़ा चलती चाय प्रिपरेशन रो मेन पार्ट ये नुहंती ये तू जो मोर से खराब कर जो तो मुंड को मार के फटे दे। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। चलो ऊपर को जीवा। हमर हमर एक्चुअली वेन्यू हला ऊपर छत हमर वेन्यू हला छत ऊपर आमे जीवो एबे सब खाइबा रेडी करके ऊपर को जीवो। तो खाइबा पूर्व आगे हमर अरे चीनी पड़नी एठी दी जण आउट रूम रे एपटे रूम रे दी जण एठी ए से हाय हाय एवरीबॉडी। तो समस्त ऑल द ब्यूटीफुल है। तो मु एबे गोटे आ स्टॉप एक्चुअली ना मु एबे एनालिसिस मोर देखुथली 95% मतलब व्यूअर्स मोर हला सब्सक्राइब चैनल को करी ही ना। तो प्लीज़ प्लीज़ बहुत मेहनत लगुच। मो मझे बंद भी भावुली करदेवी बोली बट बहुत जनकर भल पाइबा जोग मु पुणी थे स्टार्ट कलेली। बहुत जन तो चैनल को सब्सक्राइब करी ना किंतु बहुत व्यूज तो होची व्यूज बहुत होची। तो आपण माने जो माने भी भूली जाउछंदे चैनल को सब्सक्राइब करिया पाई प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड मु आगु आहरी बढ़िया बढ़िया वीडियो करिया पाई ट्राई कर। तो आपण माने बिल्कुल भी भूलंतुनी चैनल को सब्सक्राइब करिया पाई। थैंक यू सो मच। एक्चुअली ये गोटे जिनस मुझे कहीदेवा चाहूँगी जेहेतु आमर एथर हेल्थ इश्यूज फैमिली मेम्बर्स जो आम जापारिनु बाहर को कौन से प्रकार न्यू ईयर सेलिब्रेशन पाई। सो आम टेरेस गार्डन रे एंजॉय करुचु आमर जो बोनफायर फेस्ट जोटा कि आमर असम फूड म्यूजिक लाइट्स आ ओपन स्काई तले बहुत ही बढ़िया से एंजॉय करुचु खाइबा सहित जमीती कि कॉपीराइट्स न आसी जाए से मो म्यूजिक रो टोन चेंज कर देछि। हेवी स्टार्टर रे थिला हमर होल चिकेन तंदूरी चिकेन पकोड़ा एक चॉप मशरूम पकोड़ा आ ये सब स्टार्ट हमर पार्टी स्टार्ट होता लाउड म्यूजिक सहित लाउड म्यूजिक अच्छी। तो डांस रो कमी रही जाइथिला तापर हमर स्टार्ट होता डांस सेशन आ एबे जो सब सॉन्ग सब ट्रेंड चली से सब सॉन्ग रे हम सब डांस करिलु। आपण माने भी गेस करके कमेंट सेक्शन रे जणंतु मु आपण मन सहित निश्चिंत इंटरेक्शन करिवि।
सेशन पर आमर स्टार्ट होता फोटो सेशन सेटा भी केमिति छुटी जाता तो कंप्लीट पैकेज रे आम एंजॉय करिछु। तो आपण मैंने भी निश्चिंत एंजॉय करेंगे आम ब्लॉग को देखिकी। तो जदि आपण मन को ब्लॉग एंजॉय कर लाइक बटन को निश्चिंत दबातु। जेन केमती लाउछ भोजी केमती लाउछ पिकनिक? हाँ टेस्टी टेस्टी ना खाना ऊपर कंसंट्रेट आ बड़ा बढ़िया बढ़िया आइडिया आउ जान जो आमे जो स्पीकर जो ये डांस करते नो ग्रुप फॉर एंड के जो दिफापड़ा तो इंडिया गुड बॉक्सिंग दे देबी है। एंड्रे आमे नहीं थिलु हमर फाइनल मेन कोर्स जोथे थिला रुटी मटन बिरयानी भात मध्य थिला। तो आमे सेटा छाड़ी पार नथिलु जेहेतु घरे होतला आमे जहाँ को जहाँ भी इच्छा होतला आमे सेया खाइथिलु। तो आमर एटा एंड परे आमे बाहर थिलु समस्ते घर को निज निजर फूड सेमिति। तो आमे स्टार्टर एते हेवी नहीं थिलु कहा को भी इच्छा हो नथला खाया पे। सो आमे जेतिक भी जहाँ को इच्छा होतला सब खाइ नहीं थिलु और घर को जाइथिलु। भोजी केमत लागला? निद लागलानी चलो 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 लेट्स स्लीप। आमे बे हमर भोजी सरीगला आमे बे घर को वापस पैक करकिना। तो आज ब्लॉग आपण मन को केमती लगिला कमेंट सेक्शन में निश्चित जानते और जो मैंने भी चैनल को सब्सक्राइब करना है जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करने दो। एंड थैंक यू सो मच एंड गुड नाइट। से गुड नाइट से गुड नाइट चिन प्रॉपर्ली गुड नाइट एवरीवन। सुनसान रास्ता रे हम जा रहे हैं और कोई भी नहीं और चला देखो पूरा सुन